XUV300 इंडियन कार मेकर कंपनी महिंद्रा मोटर्स की एक पॉपुलर एंड प्रीमियम 5 सीटर एसयूवी है। प्रेजेंट टाइम में XUV300 में काफी सारे लेटेस्ट एंड कनेक्टेड फीचर्स दिए जाते हैं। अपने सेगमेंट में XUV300 फोर्ड इकोस्पोर्ट एंड टाटा नेक्सॉन जैसी बेस्ट एसयूवीज को कम्पीट करती है। वहीं आज की इस वीडियो में हमने अपकमिंग महिंद्रा XUV300 के बारे में डिटेल से बात की है। सो आई रिक्वेस्ट यू प्लीज इस वीडियो को पूरा देखिए एंड हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए। अपकमिंग महिंद्रा XUV300 प्रेजेंट टाइम से भी ज्यादा फीचर्स से लोडेड होगी। बात करें अपकमिंग महिंद्रा XUV300 की तो इस सेफेस्ट एसयूवी में मेन फीचर्स के तौर पर 3 स्लाइड LED हेडलैम्प्स दिए जा सकते हैं, जो कि इसके फ्रंट पोर्शन को काफी स्मार्ट एंड लग्जरी लुक देगा। हालांकि महिंद्रा मोटर्स ने अपकमिंग XUV300 के बारे में कोई भी ऑफिशियल रिपोर्ट जारी नहीं की है, लेकिन एक्सपेक्टेड फीचर्स के तौर पर इनमें ये सब दिए जा सकते हैं। अपकमिंग महिंद्रा XUV300 में क्रॉस शेप ग्रिल्स दी जाएंगी, जिनमें की क्रोम फिनिश का कॉम्बिनेशन भी इंक्लूड होगा। इसके अलावा इसमें LED DRLs एंड न्यू शेप हेलोजन फॉग लैंप्स भी ऑफर किए जाएंगे। साइड प्रोफाइल से अपकमिंग XUV300 में ऑल न्यू शेप डुअल टोन डायमंड कट अलॉय व्हील्स देखने को मिल सकते हैं, जिससे कि इसका साइड प्रोफाइल का लुक भी काफी लग्जरियस होगा। रियर प्रोफाइल से XUV300 का लुक प्रेजेंट मॉडल के जैसा ही होगा, जिसमें कि बिग साइज डुअल टेल लैंप्स, डुअल टोन बम्पर एंड महिंद्रा का स्मार्ट सा लोगो दिया जाएगा। इंटीरियर में चेंजेस के तौर पर माइनर अपडेट्स दिए जाएंगे। इंटीरियर में मेन फीचर्स के तौर पर डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल, डुअल टोन इंटीरियर, ब्लैक एंड क्रीम कलर कॉम्बिनेशन डैशबोर्ड, स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो एंड क्रूज कंट्रोल, टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक एडजस्टेबल 3 स्पोक स्टीयरिंग, ऑटो एडजस्टेबल हेडलाइट्स, इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक, लेदर अपहोल्स्ट्री, फ्रंट वेंटिलेटेड सीट्स, कूल्ड ग्लोव बॉक्स, 6-वे इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ड्राइवर सीट, रियर AC वेंट्स, इलेक्ट्रिक सनरूफ एंड मेनी मोर स्मार्ट एंड न्यू कनेक्टेड फीचर्स दिए जा सकते हैं। अपकमिंग XUV300 में पावर ट्रेन के तौर पर 1.5 लीटर टर्बो पेट्रोल एंड 1.5 लीटर डीजल इंजन ऑफर किया जाएगा। दोनों ही इंजन ऑप्शंस में 6 स्पीड मैनुअल एंड 6 स्पीड ऑटो ट्रांसमिशन ऑफर किए जाएंगे। अपकमिंग महिंद्रा XUV300 को इंडियन मार्केट में 10 लाख to 14 लाख रुपीस की एक्स शोरूम प्राइस रेंज पर 2022 के फर्स्ट मंथ में लॉन्च किया जा सकता है। फ्रेंड्स, अगर आपको महिंद्रा XUV300 से लेकर कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए, हम आपके कमेंट का जवाब जरूर देंगे। एंड अगर आपको हमारी ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड और भी ऐसी लेटेस्ट ऑटोमोबाइल सेक्टर से वीडियो अपडेट सबसे पहले देखने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को प्रेस करना बिल्कुल भी न भूलिए। थैंक यू फ्रेंड्स।